بسم الله الرحمن الرحيم. 2021 السلام عليكم people. سب سے پہلے ہم اس پر نشان لگائیں گے گلے کی ڈیزائن کے لیے. 6 انچز میں نے اس کی لینتھ میں نشان لگایا ہے. 4.5 انچ میں نے جو ہے اس کی لینتھ میں نشان لگانا ہے. یہ پین کے ساتھ ڈیزائن بنے گا ہمارا. اس کے بعد آپ نے دوسری سائڈ پہ بھی اتنی ہی لائن لگانی ہے, یعنی کہ 6 انچ تک جتنی ہم نے اس کی جو ہے راؤنڈ لینا ہے, راؤنڈ اس کا, اور اسکوئر بنا لینا ہے ہم نے اس طرح سے. اسکوئر بنانے کے بعد ہم اس کو شیپ دیں گے. درمیان میں نے سلائی لگا لی ہے ڈبل کر کے تاکہ ہماری جو ہے وہ میئرمنٹ کے دوران یہ ہلے نہیں. اب ہم نے یہ کارنر سے جو ہے وہ اس کو شیپ دے لیں گے. بہت ہی تھوڑی تھوڑی شیپ دینی ہے تاکہ اس کی بالکل راؤنڈ شیپ آئے, اور یہ بالکل پین اس طرح سے بنے گا کہ آپ کی گردن کے ساتھ ہی, نیک کے ساتھ یہ چپکا ہوا ہوتا ہے, کھڑا ہوا پین نہیں ہوتا ہے. اب ہم اس کو جتنا بھی آپ چاہیں اس کو رکھ سکتے ہیں, لیکن میں نے تقریباً 1 انچ اور اسے 2 سینٹی میٹر ایکسٹرا رکھا ہے اس کی جو ہے چوڑائی پین کی. اسی طرح آپ سارے نشان لگائیں گے اس کو, اور پھر لائن لگا کر اس کو ہم اس کو کٹ کرتے ہیں. باریک سا پین ہے, بہت ہی خوبصورت نیک کا ڈیزائن ہے. یہ ڈیزائن لائم لائٹ کا ڈیزائن ہے, ڈیزائن لگا ہے یہ. اس کے بعد ہم نے کٹ کر لیے ہیں, اور اس سائڈ سے ہم نے اس کو شیپ بھی. بالکل آسان ہے جب اس اسٹائل سے, یہ میں نے جو آج اسٹائل سکھایا ہے وہ نیو لرنرس کے لیے بیسٹ ہے. جن کو ڈیزائننگ آتی ہے وہ تو دیکھ کے بھی بنا سکتے ہیں, تو جو نیو لرنر ہیں ان کو مشکل ہوتی ہے خاص طور پر بین بنانے میں. تو میں نے بہت ہی آسان طریقے سے کوشش کی ہے کہ آج اس میں آپ کو سکھاؤں. اب اس کو ہم آئرن سے کپڑے اوپر اٹیچ کر لیں گے. اس کی جو گلو والی سائڈ ہوتی ہے, جو چمکدار اس کی سائڈ ہوتی ہے, وہ کپڑے پر رکھنی ہے ہاتھ میں, اور اوپر سے آئرن کر لینا ہے. اب ہم اس کو سائڈ سے کٹ کر لیں گے. اس سے پہلے کہ ہم ویڈیو کو آگے لے کر چلیں, آپ نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ریڈ بٹن کو کلک کر دیں, اور ساتھ میں گھنٹے کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری نئے ویڈیو کی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں. اب ہم نے اس کو چاروں طرف سے کٹ کر لینا ہے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو آپ نے لائک ضرور کر دینا ہے, اور کمنٹ کر کے آپ نے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسے لگتی ہیں, ہمارا سکھانے کا میتھڈ, یا مزید ہم اس میں آپ کے لیے کیا بہتری لا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ ہمارے چینل پہ وزٹ کریں, آپ کو اور بھی کٹنگ اسٹیچنگ ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی. اب میں نے اس کی 2 کلرز کا بین بنا رہی ہوں. اندر والی سائڈ پہ میں ڈفرینٹ کلر اٹیچ کر رہی ہوں جو میرے کرتے میں تھے. آپ سیم کرنا چاہیں تو سیم بھی کر سکتے ہیں, لیکن اس طرح سے خوبصورت لک آتی ہے. اب میں نے نیو لرنرس کے لیے ہی یہ گلو اسٹک کا یوز کیا ہے, کہ جن کو مشکل آتی ہے آپ ان اب بھی کر سکتے ہیں, لیکن اس طرح سے بالکل آپ کا فکس ہو جاتی ہے نیٹ اگر, اور اس پر آپ آئرن کر لیں تو اور بھی زیادہ یہ سلائی لگانے میں آپ کی بالکل ادھر ادھر جو ہے وہ ہلے گی نہیں, تھپڑا نہیں ہلے گا. اور یہ واشیبل ہوتی ہے. گلو جو ہوتی ہے یہ موسٹلی بکس وغیرہ میں یوز ہوتی ہے, عام طور پر بک شاپ سے یہ مل جاتی ہے. تو آئرن کا یوز کریں, گلو اسٹک کا یوز کریں, آپ کے کپڑوں میں نیٹنس بہت زیادہ آئے گی. جن کے کپڑوں کی سلائی کے دوران جو سیکھ رہے ہیں اور وہ ان کو یہ لگتا ہے کہ ان کو نیٹ نہیں اسٹیچنگ آتی. اب یہ سائڈ سے کٹ کر لیں. آپ جو ایکسٹرا کپڑا ہے جس سائڈ سے میں نے سلائی لگائی ہے آپ نے بھی اسی سائڈ سے لگانی ہے. دوسری سائڈ سے اگر آپ نے سلائی لگا لی پین کی تو پھر آپ کا جو ہے وہ نیٹ صحیح نہیں بنے گی. یہ والا آج جو میتھڈ میں نے سکھایا ہے بالکل نیو نرس کے لیے بہت ہی پرفیکٹ ہے, ان کی اپنے سلائی میں نیٹنس لانے کے لیے بین میں. اب چھوٹے چھوٹے کٹ لگا لیں آپ اندر والی سائڈ پہ تاکہ جب آپ اس کو پلٹیں تو یہ آسانی سے صحیح ہو جائے, سیدھا ہو جائے. یہاں سے سلائی اسٹارٹ کرنی ہے آپ نے, بالکل اینڈ تک نہیں لگے جانی, پھر یہ بولڈ نہیں ہوگا. اس طرح سے ہم نے اس کو اندر کر لینا ہے. بین کو لگانے کے بہت سارے طریقے ہوتے ہیں,
और ये डिफरेंट तरीका है। ये इसके साथ आप ग्लू के साथ पहले अंदर की तरफ इसको बिल्कुल फिक्स कर लें। मोस्टली बैंड लगाते वक्त हमें जस्ट आयरन करने से ये हो जाता है, लेकिन वो जो न्यू लर्नर्स होते हैं उनकी बार बार जो है वो कपड़ा निकल जाता है सिलाई के दौरान, और उसमें फिर सफाई नहीं आती। या पहले ग्लू का यूज़ कर लेंगे, बिल्कुल वो फिक्स हो जाएगा कपड़ा, और बिल्कुल सिलाई लगाते वक्त 2 मिनट लगेंगे आपको और आपकी बैंड बन जाएगी आसानी से और जल्दी बन जाता है। अब दूसरी साइड से भी आपने ऐसे ही कपड़ा कर लेना है, लेकिन बिल्कुल थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा हो, बिल्कुल थोड़ा सा बड़ा हुआ हो, ताकि जब हम सिलाई लगाएं तो हमारी सिलाई से कपड़ा निकले नहीं। जो पेपर बुकरम वाली साइड है वो बिल्कुल हमने उसके साथ फिक्स उसको फोल्ड करना है अंदर की तरफ, और दूसरी साइड है कपड़े वाली तो उसको हमने हल्का सा बढ़ा कर आयरन करना है। उस पर भी चाहें तो आप उस साइड पर ग्लू स्टिक लगा लें और फिर इसको आयरन करें। देखिए आपने ये प्रेस करते हुए ये ध्यान रखना है, ये देखें बिल्कुल हल्का सा एक्स्ट्रा है, ताकि हमारी सिलाई जो है वो ठीक लगे। इस तरह से करने से नेक बनाना बहुत ईजी हो जाता है। मैं बार बार इसलिए कह रही हूँ कि बैंड बनाते वक्त न्यू लर्नर्स को बहुत प्रॉब्लम्स आती हैं, तो ये वाला मेथड मैंने खास तौर पर उनके लिए वीडियो बनाई है। अब इसको आप पलट लेंगे साइड से, बिल्कुल एंड से आपने बहुत ज़्यादा कपड़ा नहीं छोड़ना, फिर अंदर से पलटते वक्त ये बहुत मोटा थिक सा हो जाता है। सीधी कर लें इसको, आप देखेंगे कि बहुत ही नीट बैंड बनती है आपकी इस तरह से। अब हमारा काम बहुत आसान हो गया है। यहाँ पर ये जो इसकी शेप बनी हुई है, अभी शेप इसकी वजह से इसका ये थोड़ा सा फैब्रिक बाहर आ रहा था, तो मैंने इसको भी ग्लू स्टिक से अंदर की तरफ फिक्स कर लिया है, ताकि ये सिलाई में हमें तंग ना करे। जब हम इसको स्टिच करें तो ये बाहर की तरफ ना निकले और हमें सेट ना करना पड़े। देखिए बिल्कुल परफेक्ट बन गया है ये बहन, और अब हमारा काम जो है वो थोड़ा सा रह गया है। अब हमें इसकी पट्टी बनानी है, और 2 पट्टियां बनाई है मैंने, 1 7 इंच की है और 1 11 इंच की है, 1 लंबी रखी है और 1 छोटी है। ये छोटी पट्टी हम कपड़े पर अटैच करेंगे, ये मैंने आपकी मर्जी है, इसमें आप पिंक कलर लगाते हैं या जो भी, मुझे ये अच्छा लग रहा था। इसके लिए आपने इस तरह से रखकर मैंने अटैच करके ऊपर आयरन कर लिया है। और यहाँ पर आपने ये पट्टी बनाते वक्त ख्याल करना है कि आपने ये जो बटन पट्टी है जो मैं बना रही हूँ, जो छोटे साइज की है, इस पर हम बटन अटैच करते हैं। कुर्ते की राइट राइट पे ये लगती है, तो इसका ये जो है अटैच करने वाली साइड जो ओपन साइड है, आप ये ध्यान में रहें कि इसकी ओपन साइड जो होती है वो लेफ्ट साइड पे होती है इस तरह से, और जो बड़ी पट्टी ऊपर आती है हमारी चाक पट्टी, इन दोनों की आपस में ओपन साइड ऑपोजिट साइड पर होती है, तो ये हमारी पट्टी जो है वो सही अटैच होती है शर्ट पर। ये देखिए ये ओपन साइड है इसकी इस तरफ और इसकी इस तरफ। ये मैं आपको इसलिए वाजे करके बता रही हूँ कि अक्सर इसमें मिस्टेक्स हो जाती है, या तो दोनों का मुंह राइट साइड पे हो जाता है, या दोनों का लेफ्ट पे, या फिर जो हमने बटन पट्टी लेफ्ट पे राइट पे लगानी होती है वो लेफ्ट पे आ जाती है। तो यहाँ पर भी हमने ग्लू स्टिक का यूज़ कर लिया है, ताकि हमें लगाते वक्त मुश्किल पेश ना आए, बिल्कुल वॉशेबल होती है। ये नीचे अब हम इसकी प्लेटेट बनाएंगे, छोटी सिक्योर टाइप की,
यहाँ पर भी हम, यहाँ पे वुमन जो है कॉर्नर्स बनाते वक्त प्रॉब्लम्स आ जाती है, हमारे व्यूअर्स जो है उनका ये कहना है कि यहाँ पर हमें प्रॉब्लम होती है, तो यहाँ पर मैंने इसलिए ग्लू स्टिक लगा कर यहाँ इसको बिल्कुल आयरन कर लिया है, फिक्स कर लिया है कि स्टिचिंग के दौरान हमें ये कपड़ा ठीक ना करना पड़े। ये हमारी पट्टियाँ दोनों रेडी हो गई हैं, बैन भी रेडी हो चुका है, तो अब हम शर्ट की नेक की कटिंग करेंगे। ये मैंने 3.5 इंच की ली है, 6 इंच तक गले की चौड़ाई ली है, फिर दोनों साइड पर लाइंस लगाकर हमने इसको राउंड शेप दे ली है। अब हम इसको कट कर लेंगे। आप जितना भी बड़ा बैन बनाएंगे तो फिर उसको बड़ी, अगर नेक आप पहनते हैं तो उसकी बैन भी बड़ी बनानी पड़ेगी उसके हिसाब से। अब हम राउंड शेप में इसको कट कर लेंगे। बैक की भी हल्की हल्की सी हम शेप देंगे, सिर्फ उतनी जितनी सिलाई के अंदर आ जाए हमारा कपड़ा। अब हमने जो जो छोटी पट्टी बनाई थी सिर्फ इतना ही हमने कट लगाना है, फुल एंड तक नहीं लगाना। बिल्कुल मामूली सी 1 सेंटीमीटर तक यहाँ पे मैंने हल्की सी शेप दे दी है, ना भी दें तो भी ठीक है, कट लगा लिए। अब हम पट्टियाँ अटैच करते हैं। ये बटन पट्टी है, पहले ओपन साइड जो है इसकी साइड पे रखनी है और अंदर फैब्रिक लगाना है। अब यहाँ पर भी मैंने ग्लू स्टिक लगा कर इसको फिक्स कर लिया है ताकि हमें, अब बस ऊपर से सिलाई लगाते जाना है। जब आप ग्लू स्टिक का यूज़ करेंगे तो स्टिचिंग के दौरान सिर्फ आप सिलाई लगाएंगे, कहीं से कपड़ा आप सही नहीं करेंगे, सीधा नहीं करेंगे, दूसरी साइड पे भी आप इसी तरह लगा कर फिक्स कर लें। आप हमारे चैनल पर विजिट करें, इसमें आपको कटिंग स्टिचिंग के अलावा डिजाइनिंग आइडियाज की वीडियोज भी मिलेंगी, और इसके अलावा शूज बैग्स वगैरह की जो भी फैशन से रिलेटेड है तमाम किस्म की वीडियोज आपको देखने में मिलेंगी। अब यहाँ पर जो है हमारी वो छोटी प्लेट की छोटी जो पट्टी है वो खत्म हो गई है, तो यहाँ पर उसको हमने अब नीचे किए हैं। पहले वो बाई की तरफ थी, अब हमने उसको सेट करके अंदर की तरफ कर लेना है और फिर ऊपर से उसके ऊपर से भी सिलाई लगा देनी है ताकि वो भी साथ ही अटैच हो जाए। आपको आगे हमने मिड के लिए आयरन से निशान लगाया हुआ है, आप चाहें तो पेंसिल से भी निशान लगा सकती हैं, और ये निशान लगाना ज़रूरी होता है ताकि हमारी पैकेट जो है वो सीधी आए। अब बिल्कुल मिड में हमें ये देखें रखा है, निशान के बगैर जो है हमारी पैकेट इधर उधर हो सकती है। अब जस्ट हमने ऊपर सिलाई लगाते जाना है और बहुत ही खूबसूरत नीट से एकदम हमारी रेडी हो गई है। यहाँ पर आप चाहें तो दूसरी साइड पे लगा लें, इस साइड पे सिलाई मैंने लगाई है, अगर नहीं लगाना चाहते तो यहीं पे एक दो सिलाइयों से पक्का कर लें। यहाँ पर जो टांका है धागा है उसको आप कट कर लेंगे तो ये बिल्कुल सही हो जाएंगे। आप मीटर चेक करें कि कितनी नीट हमारी प्लेट बनी है ये। अब हम शोल्डर अटैच कर लेंगे और उसके बैन को अटैच कर देंगे। बहुत ही जल्दी इस मेथड से बन जाती है बैन। नेक का ही सबसे ज़्यादा टाइम टेकिंग होता है आपकी स्टिचिंग में, बाकी शर्ट जो है वो जल्दी स्टिच हो जाती है। ये देखिए इसकी कटिंग की, कुर्ते की कटिंग की भी मैंने वीडियो डाली है और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। आप अगर देखना चाहेंगे इसकी कटिंग तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं जाकर। और नेक की भी और इसके इसके शोल्डर्स की अटैच की वीडियो भी मैं इसमें डालूंगी, वो तो किस तरह से इनको अटैच किया जाता है। देखिए यहाँ पर भी मैंने फिक्स कर लिया ग्लू स्टिक से, तो यहाँ पर जो हमारा बिल्कुल स्टार्टिंग एरिया होता है इधर से हमारी जो है वो नीटनेस इंतहाई जरूरी है। अगर हल्का सा भी बैन आपका या कपड़ा आगे होगा शर्ट, तो फिर बिल्कुल भी आपकी अच्छी बैन नहीं बनेगी।
इसके लिए आपने यहाँ पर ग्लू स्टिक लगा कर उसको पहले आयरन करके फिक्स कर लेना है ताकि यहाँ पर बिल्कुल भी आपके आगे पीछे वैन ना हो। एक ही दफ़ा भी हम पूरा वैन लगा सकते हैं, अगर मुश्किल हो रही है तो हम आधा यहाँ पर अटैच करके इसको छोड़ देते हैं, दूसरी साइड से अटैच कर लेते हैं हम ताकि एंड में जो है वो प्रॉब्लम ना हो। और यहाँ पर दूसरी साइड से अटैच करते वक्त आपने ये सही करके रख के देखना है कि इसकी दोनों फ्लैप्स जो है वो बराबर है, ऊपर नीचे ना हो हमारी कोई पट्टी जो है। अब इस साइड पे भी हमें ऐसे ही स्टिच लगाना है और लगाते जाना है एंड तक हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। आपने शर्ट का कपड़ा इतना अंदर देना है कि वो साइंस निकले नहीं। अब हमें इसको कंप्लीट कर लेना है अपने एंड को। यहाँ पर हमें सिलाई लगी हुई है पहले से थोड़ी सी एंड से, लेकिन इसके ऊपर हमने और लगा दी है। ये देखिए बिल्कुल नीट है हमारी नेक। अब हम इसकी ये मोती थे ये मार्केट से मिल जाते हैं, इसी से हमने इसके ऊपर जो है ये बनाने हैं। मैं आपको बताती हूँ कैसे बनाने हैं, ये आपकी खुद डिजाइनिंग होती है, आप किसी भी तरह से कर सकते हैं तो खूबसूरत लगती है। आपने ये चार धागे लिए हैं मैंने शुरू में ताकि ये वॉशिंग के दौरान हमारे टूटे नहीं, मोस्टली ये होता है कि वॉश करते वक्त ये चीज़ें हमारी निकल जाती हैं या फिर वैसे उतर जाती हैं। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और जाते जाते एक दफ़ा फिर रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि नोटिफिकेशन हमारी नई वीडियोस के आपको मिलते रहें। और आपने सजेशन भी ज़रूर देनी है कि हम अपनी वीडियोस को मज़ीद कैसे बेहतर बना सकते हैं या क्या चीज़ आप सीखना चाहते हैं जो हम आपको मज़ीद सिखाएं, कटिंग स्टिचिंग के हवाले से हो या डिज़ाइनिंग के हवाले से हो। डिज़ाइनिंग आइडियाज़ में मैं बच्चों की भी वीडियोस डालती हूँ और उसमें बड़ों की, बॉयज़ की और जेंट्स की भी हैं, तमाम किस्म की वीडियोस हैं। आप हमारे चैनल का विज़िट करेंगे इंशाल्लाह आपको पसंद आएंगी। और कटिंग स्टिचिंग ट्यूटोरियल भी इसमें है शामिल, तो जो भी आपको मुश्किल लगे या जो आप सीखना चाहते हैं वो आप हमें बताएं इंशाल्लाह हम आपको सिखाएंगे। ये बिल्कुल एथनिक स्टाइल बन गया है ड्रेस का, बिल्कुल थोड़ी सी मेहनत से आप अपने लिए बहुत अच्छे ड्रेसेस रेडी कर सकते हैं और बिजी भी रह सकते हैं। जिन लोगों के पास कोई एक्टिविटी नहीं होती करने के लिए और घर में फ्री होते हैं तो उनके लिए बहुत ही अच्छी होम एक्टिविटी है कि आपने ड्रेसेस जो है वो रेडी किया करें, इससे आपको खुशी भी होगी और आप बिजी भी रहेंगे। ये देखिए मैं अभी आपको इसकी फाइनल ओवर लुक दिखाती हूँ, लेकिन साथ ही आपने लाइक के बटन को दबा देना है क्योंकि वीडियो पे बहुत ज़्यादा मेहनत होती है, तो लाइक ज़रूर कर दिया करें आप। ये देखें इसकी फाइनल ओवर लुक बहुत खूबसूरत है ये, और अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिए। हमें भी दुआओं में याद रखिएगा, हमेशा खुश रहें, जहाँ भी रहें मुस्कुराते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।